العاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين صدق الله العظيم. کل گزشتہ ہمارے سامنے جو آیتیں عرض کی گئی اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات میں اپنی خلافت اور نیابت کا سلسلہ چلانے کے لیے حضرت انسان کو منتخب فرمایا اور اسی کا تذکرہ اللہ نے یہاں پر فرمایا ہے. انسان ہی کو اللہ نے اپنی نیابت اور خلافت کے لیے کیوں منتخب فرمایا اس کا تذکرہ کل گزشتہ ہو چکا، اس لیے کہ فرشتوں کا علم بھی ناتمام ہے اور جناتوں کا علم بھی ناتمام ہے. کامل اور مکمل علم حاصل کرنے کی صلاحیت جو اللہ کا مقصود ہے اور اللہ نے جو کائنات بنائی ہے اس سے مکمل طریقے سے نفع اٹھانے کی صلاحیت صرف اور صرف اللہ نے انسان ہی کے اندر رکھی ہے، اسی لیے اللہ نے انسان کو اپنی خلافت کے لیے چنا. جب فرشتوں کے سامنے اللہ نے حاکمانہ اور حکیمانہ دونوں جوابوں سے حضرت انسان کی برتری کو واضح کر دیا، فرشتوں نے اعتراض تو نہیں کیا تھا، اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ فرشتوں کو اعتراض کا کوئی حق ہی نہیں ہے، بس ان کو ایک خیال تھا جس کا انہوں نے تذکرہ کر دیا اللہ کے سامنے. تو اللہ نے حاکمانہ جواب یہ دیا تھا کہ میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، اس لیے فرشتے خاموش ہو گئے. پھر اس کے بعد اللہ نے حکیمانہ جواب دیا ہے کہ ہم انسان کو اس لیے خلیفہ بنانا چاہتے ہیں کہ ان میں صلاحیت ہے سیکھنے کی سکھانے کی، چنانچہ اللہ نے بطور امتحان کے چند چیزوں کو نہیں بلکہ ساری چیزوں کو، کل لہا کہا ہے، ساری چیزوں کو آدم علیہ السلام کے سامنے بھی فرشتوں کے سامنے بھی رکھا اور دونوں کو بطور سبق کے بتلایا. پھر اس کے بعد جیسے درس میں استاد کلاس میں ٹیچر پوچھتا ہے کہ ہم نے جو پڑھایا وہ بتاؤ، تو جو ہوشیار بچہ ہوتا ہے وہ سب سنا دیتا ہے اور جو غبی کن ذہن ہوتے ہیں وہ بتا نہیں پاتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اسی طریقے سے سب کو بتلا دیا، فرشتوں کو بھی اور آدم علیہ السلام کو بھی. پھر آدم علیہ السلام سے کہا کہ اب بتلاؤ، آدم علیہ السلام نے ساری چیزوں کا خلاصہ بتلا دیا، فرشتے بتلا نہیں سکے. فرشتوں کو علم ہے لیکن اتنا ہی علم ہے جتنا اللہ نے فرشتوں کو دیا ہے. کل ہم نے عرض کیا تھا کائنات کا انتظام اللہ نے فرشتوں کے سپرد کیا، چنانچہ کچھ علم فرشتوں کو بھی ہے لیکن سارا علم نہیں ہے. تو بہرحال جب آدم علیہ السلام کی برتری اور فضیلت فرشتوں پر واضح ہو چکی تو اللہ تبارک و تعالی نے اب یوں فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا. ابھی علمی طور پر تم جان چکو کہ آدم علیہ السلام افضل ہے، اب عملی طور پر بھی بتلا دو کہ آدم علیہ السلام تم سے افضل ہے، لہذا ہم تمہیں حکم دیتے ہیں. اور وہ وقت بھی یاد کرنے کے قابل ہے جب ہم نے فرشتوں سے کہا تم سب آدم کو سجدہ کرو، چنانچہ سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کر دیا اور تکبر کا رویہ اپنایا، وکان من الکافرین اور کافروں میں سے ہو گیا. جیسے دنیا کے اندر سلطنتیں جب کسی کو وزارت دیتی ہیں تو فوج سے اس کی سلامی لیتی ہیں، ایسے ہی اللہ نے زمین کی خلافت آدم علیہ السلام کے سپرد کی
तो कायनात में बसने वाले तमाम जानदारों से गोया के सलामी ली कि तुम इस बात का इकरार करो कि इंसान हमसे अफजल है। चुनांचे हमने अर्ज किया था कल, फरिश्ते मासूम हैं, जो अल्लाह कहते हैं वो कर गुजरते। फरिश्तों ने देखा कि वाकई इनमें हमसे ज्यादा काबिलियत है, इसलिए फरिश्ते सजदों में गिर गए। इबलीस ने क्यों इनकार किया? इबलीस की मुख्तसर सी तारीख ये है कि जब इंसानों से पहले इस दुनिया के अंदर जिन्नात और शयातीन बसा करते थे, जिन्होंने खूब दुनिया में कायनात में खूनरेजी की, तो अल्लाह ने फरिश्तों के ज़रिए अजाब मुसल्लत किया। चुनांचे फरिश्तों ने इनको खूब मारा और रिवायात में है कि पहाड़ों में गारों में इनको ढकेल दिया। इबलीस उस वक्त भी बड़ा आबिद और जाहिद था, चुनांचे उसने दरख्वास्त की कि मेरे साथ ये मामला ना किया जाए, मुझे आज़ाब ना दिया जाए। फरिश्तों को उसकी इबादत, उसका तकवा और उसकी मारिफत, ये सारी चीज़ों की वजह से रहम आ गया। उन्होंने अल्लाह से दरख्वास्त की कि इसको हम साथ रखते हैं। अल्लाह ने कहा कोई मसला नहीं, अल्लाह को तो मालूम है कि इसके जहन में, जैसे हम इन्नल्लाह अलीमुम बिजाति सुदूर, सीनों में क्या है अल्लाह इसको बेहतरीन तौर पर जाने वाले, खूब अच्छे तरीके से जानने वाले। उलमा ने लिखा है, मुफस्सिरीन ने, हमको तो इतना ही मालूम है कि अभी जहन में क्या चल रहा है, अल्लाह को ये भी मालूम है कि कल हमारे दिमाग में क्या आने वाला है। हमको नहीं मालूम है, लेकिन अल्लाह को मालूम है कि कल हमारे दिमाग में क्या आने वाला है। तो इबलीस के बारे में तो अल्लाह जानते थे, लेकिन अल्लाह को कायनात का एक निज़ाम चलाना था। चुनांचे फरिश्तों की दरख्वास्त कबूल कर ली। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अब इबलीस के दिल में खयानत थी, वो जानता था कि कुछ होने वाला है, इसलिए वो खूब इबादत करता था, रियाजत करता था, मुजाहिदा करता था पाने के लिए। उसको मालूम था कि कुछ होने वाला है, अगर बिलफर्ज मान लो खिलाफत का ज़मीन का मसला आया तो मुझे मिलना चाहिए, इसलिए खूब इबादत, हत्ता के फरिश्ते उसकी इबादत पर नाज़ किया करते थे। फरिश्ते उसकी इबादत पर नाज़ किया करते थे कि इतना बड़ा आबिद और जाहिद। तो अल्लाह ने, अल्लाह सब जानते हैं, अल्लाह को मालूम है कि किसकी कमज़ोर नस कहाँ पर है, और इम्तिहान लेकर अल्लाह उसको वाजे कर देते हैं। वरना दुनिया के अंदर आज भी ऐसे हैं जो खूब इबादत करते, अल्लाह आजमाइश डालता ताकि आजमाऊं कि हकीकत में मेरा है कि नहीं है। चुनांचे अल्लाह ने आजमाया, तमाम मखलूक बयक वक्त सजदे में गिर गई। इबलीस ने इनकार कर दिया क्योंकि उसके दिल में पहले से चोर था। उसने जब देखा कि मेरा हिस्सा किसी और, हिस्सा तो था ही नहीं उसका, लेकिन उसने खुद अपने दिमाग में सोच रखा था कि मुझे मिलने चाहिए थे खिलाफत, इबादत मैं करता हूँ, रियाजत मैं करता हूँ, मुजाहिदा मैं करता हूँ, अल्लाह ने एक नई मखलूक बनाई उसको देने का फ़ैसला किया, इसलिए अबा इनकार कर दिया कि मैं नहीं सजदा करता। और सूरह आराफ़ में उसको अल्लाह ने और ज़्यादा वाज़े किया कि तू सजदा क्यों नहीं करता, मा मनाका अल्ला तस्जुद इज़ अमरतुक, मैंने तुझे हुक्म दिया, मैं रब हूँ, मैं तुझे कह रहा हूँ कि सजदा कर, फिर तू सजदा नहीं करता क्यों। उसने एक फर्जी अकली एक चीज़ घड़ ली, खलकतनी मिन नार व खलकतहू मिन तीन, कि तूने मुझे आग से पैदा किया है, आदम को खाक मिट्टी से पैदा किया, और एक फर्जी बना लिया कि आग अफजल होती है, मिट्टी जो है वो मफजूल होती है, आग बेहतर होती है, मिट्टी बेहतर नहीं होती, खुद से ही घड़ लिया, तकब्बुर का अंदाज अपनाया। हम यहाँ पर थोड़ा तस्करा करते चले उसके इनकार करने का। उसने जो खुद एक फर्जी चीज़ घड़ ली कि आग अफजल है और आपने मुझे आग से पैदा किया, सूरह हिज्र के अंदर अल्लाह ने इसका तस्करा किया, वलकद खलकनल इंसान मिन सलसाल मिन हमई मसनून वल जान खलकनाहु मिन कब्ल मिन नारिस समूम, इंसान को हमने पैदा किया सड़े हुए गारे की खनखनाती हुई मिट्टी से, और जिन्नात को हमने इससे पहले पैदा किया था लू की आग से। आग एक लतीफ़ चीज़ है, नज़र नहीं आती, इसलिए जिन्नात और शयातीन नज़र नहीं आते। इसलिए मुफस्सिरीन का राजे कौल ये है कि शैतान ये जिन्नात ही की किस्म है, अलग से कुछ नहीं है। कुरान खुद कहता है वकान मिनल जिन,
शैतान इबलीस जो था वो जिन्नात में से था, तो उसने ये फर्जी चीज घड़ी कि आग अफजल होती है, मिट्टी मफजूल होती है। बिलफर्ज अगर मान भी लो कि ये सही भी है कि आग अफजल है और मिट्टी मफजूल है, तो अल्लाह ऐसा कादिर है जो गैर अफजल से अफजल चीज को निकालता, अफजल से मफजूल, मफजूल से अफजल निकालता। युखरिजुल हय्या मिनल मय्यिती व युखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य। इसलिए तकब्बुर की कोई बात ही नहीं, अल्लाह मुर्दे से जिंदे को निकालता, मुर्दे से जिंदा जैसे अंडे से मुर्गी, और जिंदे से मुर्दे को निकालता जैसे मुर्गी से अंडा। तो इसमें कौन से तकब्बुर की बात है, अल्लाह तो कायनात में करते रहते हैं। अल्लाह काफिर से मुसलमान को पैदा करता, काफिर अल्लाह के नज़दीक अफजल नहीं है बल्कि मफजूल है, घटिया है, लेकिन अल्लाह काफिर से मुसलमान, बल्कि मुसलमान नहीं नबी, नबी नहीं खलील पैदा कर देता। तो क्या नऊज़ बिल्लाह जो मुसलमान काफिर के घर पैदा हुआ वो काफिर उस मुसलमान से अफजल हो जाएगा? नहीं हो सकता। अरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ऐसे काफिर के यहाँ पैदा हुए जो सिर्फ काफिर ही नहीं था, बुत बेचता भी था, बनाता भी था, इबादत भी करता था। आज के बारे में आया भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खूब कोशिश की नबुवत मिलने के बाद बाप को समझाने की, बाप ने कहा कि इब्राहिम मुझे समझाना बंद कर दो वरना मैं तुम्हें पत्थर मार मार कर हलाक कर दूंगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं जा रहा हूँ हिजरत करके, दुआएं करते रहूंगा तुम्हारे लिए। बाद में अल्लाह ने मना कर दिया कि काफिर के लिए दुआ नहीं कर सकते, इसीलिए काफिर को सलाम भी नहीं कर सकते। सलाम दुआ है। सलाम क्या है? हमारे यहाँ अभी नया वर्जन चल रहा, अल्लाह हिफाजत फरमाए, क्योंकि जैसे जैसे कयामत आएंगी इस्लाम के अंदर, हकीकी इस्लाम के अंदर दड़ाड़े लोग डालेंगे, अपनी मर्जी के मुताबिक दिन पर अमल करेंगे। तो इसलिए गैरों से कुर्बत के लिए, अरे क्या होता उनको सलाम करने से? नहीं, सलाम एक दुआ है, इसलिए गैरों को सलाम करने की इजाज़त नहीं। उनसे यूँ कहो अल्लाह तुम्हें हिदायत अता फरमाए, उनसे कोई और जुमला कहो, जैसे वो लोग बाज मरता वो लोग अपने को सलाम करते, उनसे उनके अलग अलग इंग्लिश का लफ्ज बोल दो, कोई कोई उर्दू का लफ्ज बोल दो आदाब, लेकिन अस्सलामु अलैकुम ये नहीं। अच्छा, यहाँ बात सलाम पर आ गई तो एक बात अर्ज करते चलूँ। आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने बनाया, तख्लीक आदम, तो अल्लाह ने कायनात से, पूरी दुनिया से, अदीमुल अर्ज उसे कहते हैं, हर जगह की मिट्टी थोड़ी थोड़ी ली, उसमें काली भी, गोरी भी, लाल भी, सफ़ेद भी, रेत रहता ना मुल्तानी मिट्टी, काली मिट्टी, फुला, सारी मिट्टी ली। और ऐसे ही सारी दुनिया के अंदर अल्लाह ने पानी के जितने असबाब बनाए हैं, नदी, नाले, दरिया, चश्मे, कुएं, सबका पानी लिया अल्लाह ने, फिर वो मिट्टी जो जमा की थी उस पानी से उसका गारा बनाया और उस गारे को बनाकर सुखाया। वो सूखने के बाद हदीस में अल्लाह ने जितना चाहा उतने ज़माने तक उसको ऐसे ही रखा, पुतला बनाकर, जैसे हम मटके की दुकान पर जाओ तो बनाते ना और उसका टन टन बजाते भी उसको, अच्छा है कि नहीं? तो एक रिवायत में है मिशकात की, जब पुतला बन के ऐसा तैयार था आदम अलैहिस्सलाम का, रूह नहीं फूकी थी अल्लाह ने अभी, तो इबलीस उसको देखता था कि यह है क्या चीज़, बजाता था, मस्तक बजाता तो पूरा पेक, ये बजाया पेक, ये बजाया पेक, ये सीना बजाया आवाज़ नहीं आ रही, पेट पर बजाया तो डब डब आवाज़ आई। उसने कहा कि इसको पेट है, इसको गुमराह करना बहुत आसान है। आज आप देखेंगे इंसानियत जो गुमराही के रास्ते पर है, गुमराही के रास्ते का क्या मतलब, सही इस्लाम पर अमल क्यों नहीं करती, पेट पूजा का मसला आ जाता, सूद से, धोखे से, झूठ से, और इस तरीके से दिगर तमाम मामला से आदमी अक्सर जो नहीं रुकता है, उसकी वजह सबसे बड़ी बनती है पेट। कि अगर हम इन दीन पर मुकम्मल तरीके से अमल करेंगे, हलाल अपनाएंगे, तो हम कैसे कमाएंगे, फिर हमारी बहुत सारी चीज़ें रुक जाएंगी। बहरहाल दूसरी चीज़ें याद आते चले जाएंगी। शुएब अलैहिस्सलाम को कौम ने यही सारी चीज़ें, जब शुएब अलैहिस्सलाम ने रोका था कि तुम तिजारत के अंदर तकवा अपनाओ, डंडी मत मारो, तो उन्होंने मना कर दिया था कि आपकी नमाज आपको भली, असलातु का तामुरु का अन्नतुरु का माया आबुदु आबाउना,
जो हम हमारा माल है, हमारा सब, आपकी नमाज, आपका रोज़ा, आपका रब हुक्म देता हमें कि हम अपनी दुनियावी मामलात में भी ये सारी चीज़ें करें। इब्राहिम शुएब अलैहिस्सलाम यही समझाते थे कि हाँ, दुनियावी मामलात में भी तुम्हें अल्लाह से डरना है। बकियतुल्लाहि खैरुल लकुम, तक्वे के साथ तिजारत करो, जो बच जाएगा उसमें खूब बरकत होगी। मुस्तकिल एक मौजू है। तो बहरहाल आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तैयार था, तो वो इबलीस गुजरता था और इस तरीके से जब देखा उसने कि इसका पेट खाली है, तो उसने कहा कि इसको गुमराह करना बहुत आसान है। इसलिए हमारे लिए क्या सबक है इसमें कि जब पेट का मसला है तो भूखे रह जाओ, लेकिन शरीयत के खिलाफ कोई काम मत करो, कोई मामला मत करो। फाका पड़ने तो घर पर, लेकिन सूदी कारोबार मत करो, सूदी मामलात मत करो, झूठ मत बोलो, गलत तरीके से कारोबार मत करो। चुनांचे वो आदम अलैहिस्सलाम में अल्लाह ने फिर रूह फूंकी। कुरान में उसका तस्करा है, एक आयत है कि हमने उसमें अपनी रूह फूंकी आदम अलैहिस्सलाम के अंदर। जब रूह फूंकी आदम अलैहिस्सलाम के अंदर, तो आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई। सबसे पहले क्या आई? अतासा। जैसे ही छींक आई, आदम अलैहिस्सलाम ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम सब के जो परदादा है ना, उनके जबान से निकलने वाला पहला जुमला क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह। इससे ये भी सबक मिला कि हमको भी हर अच्छे काम में क्या बोलना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह। छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना तो सुन्नत है, लेकिन जिसने सुन लिया उसके लिए यरहमुकल्लाह कहना वाजिब है। क्या है? यरहमुकल्लाह कहना वाजिब है। इसलिए उलमाए किराम जो दीन को अच्छे तरीके से समझने वाले हैं, बाज़ मर्तबा जब देखते हैं कि अवाम गाफिल है, जैसे अभी लोगों को मालूम कि अल्हम्दुलिल्लाह तो बोलना चाहिए, जब से छींक आया तो बोले अल्हम्दुलिल्लाह, बाकी लोगों को मालूम नहीं मसला, बैठे हुए हो अपने, वो सब सुनने के बाद जवाब नहीं दे रहे, गुनहगार हो गए। तो उलमाए किराम क्या किया करते थे, छींक आती बुजुर्गाने दीन तो देखते थे कि मजमा ऐसा नहीं है कि जवाब देगा, तो अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता से कहते थे। क्या कहते थे? ताकि ये लोग सुनेंगे नहीं तो जवाब भी नहीं देंगे, और अगर सुन लिया जवाब नहीं दिया तो गुनहगार है। ऐसी सलाम करना सुन्नत है, लेकिन सलाम का जवाब देना वाजिब। चुनांचे वो सलाम पैसे हमारी बात चली, यहाँ पर आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, बनकर तैयार हो गए, इंसान बन गए, फरमाया जाओ जन्नत में घूमो, फरिश्ते मिलेंगे, उनसे अर्ज करो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, फिर वो जो कहेंगे वो मुझे आकर बताओ। आदम अलैहिस्सलाम जन्नत की सैर के लिए निकले, फरिश्तों से मुलाकात हुई, उनसे कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, फरिश्तों ने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। पता चला आदम अलैहिस्सलाम की पहली मुलाकात में क्या कलाम निकला, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। फरिश्तों ने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, आकर अर्ज किया अल्लाह से कि ऐसा जवाब दिए, फरमाया हाँ ये सही है, ये ठीक है। सलाम, ये सलामती की दुआ, इससे बड़ी मुख्तसर कोई दुआ नहीं मिलेगी आपको, लेकिन लोग बतौर दुआ के सलाम करते नहीं। पहली बात तो इस ज़माने में लोग सलाम ही नहीं करते, जिसको सलाम कहते हैं वो हकीकत में सलाम बाकी नहीं रहा, अल्फाज की ऐसी की तैसी कर दी, असल आइन तो आता ही नहीं निकालते, न मेहनत करते। इसलिए अस्सलामु अलैकुम, उधर से वालेकुम। हज़रत आयशा बैठी हुई थी, यहूदी आए हुजूर की खिदमत में और बद्दुआ देने लगे अल्फाज के ज़रिए, फरमाए अस्सलामु अलैकुम, जिसके माने हैं ए मोहम्मद नऊज़ बिल्लाह सुम्मा नऊज़ बिल्लाह, आपके लिए हलाकत हो। क्या तर्जमा? अस्सलामु अलैकुम। हमारे अल्फाज भी अल्लाह माफ़ फरमा इसी से मिलते जुलते हो गए सलाम के, इतनी अजीम दुआ उसका सत्यानाश कर दिए। हज़रत आयशा ने जब सुना तो बेचैन हो गई, फरमाया या रसूल अल्लाह वो बद्दुआ दे रहे हैं आपको, फरमाया आपने सुना नहीं, मैंने भी यूँ कह दिया था वालेकुम, मैं क्या हलाक हूँ, तुम ही हलाक हो जाओ। और नबी की बद्दुआ कबूल हो जाती, दुआ भी कबूल होती और बद्दुआ भी कबूल होती। इसलिए हम सलाम को सीख कर सही अल्फाज से अदा करें। हुजूर एक मजलिस में बैठे हुए थे, एक आदमी आया, उसने कहा अस्सलामु अलैकुम, हुजूर ने जवाब दिया और फरमाया दस।
फिर दूसरा आदमी है उसने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, हुजूर ने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, फरमाया 20। फिर तीसरा आदमी आया फरमाया अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, हुजूर ने जवाब दिया और फरमाया 30। क्या मतलब, जिसने अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहा उसको 10 नेकियां मिली, जिसने अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहा उसको 20, और जिसने अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु कहा उसको 30 नेकियां मिली। इस इतना ही है सलाम, इसके आगे जो जाहिलों ने बढ़ा दिया वह जन्नतु हलालुहु, क्या याद भी नहीं हो मगफिरतु क्या कि ये सब नहीं है। इसलिए हमको हुक्म कितना मिला, जितना हुजूर से सही रिवायत में उतना ही करो, मर्जी से दीन में कुछ मत बढ़ाओ। तो ये आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने उस सने हुए गारे की खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा किया तो ये सारा वाकया वजूद में आया। आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में तन्हा थे, कोई मुनिस दिल लगाने वाला नहीं था, और आदमी की सिफत है कि अकेला उसका दिल लगता नहीं। एक मरतबा आदम अलैहिस्सलाम सोए हुए थे, अल्लाह ने सही रिवायत में यह है कि अल्लाह ने राजह रिवायत कौल यह है मुफस्सिरीन का कि अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से हजरत हव्वा को पैदा किया। और एक दूसरी रिवायत है कि जो गारा जिससे आदम अलैहिस्सलाम को बनाया था वो जो बज गई थी मिट्टी उससे हजरत हव्वा को बनाया। बहरहाल राज कौलिया के पसली से पैदा किया, इसीलिए जो मशहूर है ना कि औरत टेढ़ी पसली से पैदा हुई तो अकल टेढ़ी रहती। इसीलिए आपने देखा कि तलाक का जो मसला है ना, तलाक का जो इख्तियार है अल्लाह ने औरतों को नहीं दिया, मर्द को दिया। इसलिए कि औरतों को इस्लाम नाकिसुल अकल कहता है, बहुत सारी चीज़ों में ये जज्बाती होती है। नाकिसुल अकल का मतलब है कि जज्बाती मर्द के मुकाबले, अगर इनको, और अभी तो मर्द ही नाकिसुल अकल हो गए तलाक दे देते और गलत तरीके से तलाक, अगर बिलफर्ज औरतों को दे दो तो रोज़ तलाक होती थी, घर में झगड़े हुए कि वो धड़ाधड़ तलाक देती थी, तो मर्द को इख्तियार दिया। बहरहाल अल्लाह ने उन्सियत के लिए आदम अलैहिस्सलाम के हजरत हव्वा को पैदा किया, पसली से पैदा किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की आँख खुली, फरमाया तुम कौन, फरमाया मुझे अल्लाह ने आपकी उन्सियत के लिए पैदा किया। करीब होने लगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम, कहा नहीं करीब नहीं हो सकते, अभी तो हमारा निकाह बाकी है। नौजवानों को याद करने की चीज़ है, जन्नत में भी कुर्बत बगैर निकाह के नहीं। चुनांचे निकाह हुआ, फरमाया महर क्या रहेगा, महर क्या देंगे, फरमाया महर ये है कि पढ़ लो अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला आली इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद, दुरूद पढ़ लो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, यही महर होगा। चुनांचे निकाह हो गया हजरत आदम हव्वा का, जन्नत में टहलने लगे। इधर इबलीस का मामला क्या हुआ, इबलीस ने जो इनकार किया था, वापस आते हैं पीछे, इबलीस ने जो कहा था कि आपने मुझे आग से और इसे खाक से पैदा किया, आग अफजल है, हमने अर्ज किया पहली बात तो आग अफजल है नहीं, है मिट्टी अफजल। अगर बिलफर्ज मान लो कि आग अफजल भी है तो कोई जरूरी नहीं है कि कोई अफजल चीज से गैर अफजल चीज वजूद में ना आए। जैसे हमने अर्ज किया जानदार अफजल है, बेजान आ जा रहा, हमने अर्ज किया मुसलमान अफजल है, उससे काफिर वजूद में आ जा रहा। नूह अलैहिस्सलाम वक्त के नबी है, सबसे ज्यादा अफजल काफिर लड़का वजूद में आ गया। तो अल्लाह इस कायनात में चलाते रहते हैं, अफजल से गैर अफजल, गैर अफजल से अफजल वजूद में लाते रहते हैं। तो ये कोई बात नहीं हुई शैतान की, जो उसने अपनी अकल के घोड़े दौड़ाए थे। एक तो ये हुआ बिलफर्द उसकी बात मान लो तो उसका जवाब ये है कि अफजल से गैर अफजल, गैर अफजल से अफजल अल्लाह पैदा करते रहते हैं। और हकीकतन देखा जाए तो आग अफजल नहीं है, अफजल क्या है, मिट्टी है। कई एतबार से अफजल मिट्टी है। नंबर एक, इस एतबार से अफजल मिट्टी है कि मिट्टी में सिफत अमानत है और आग में सिफत खयानत है। अमानत समझता, किसी कोई चीज रखो तो वो महफूज रखता, उसमें खयानत नहीं करता। आग में सिफत है, मिट्टी में सिफत अमानत कैसे है, मिट्टी के अंदर आपने पुराने जमाने में देखा होगा, आज भी लोग कोशिश कर रहे हैं कि कहीं से खजाना मिल जाए, करते ना लोग, बहुत से लोगों ने मशगला बना के रखे, काम धंधे नहीं करते, रात हुई कि निकल देते हो एक आधा मटका कहीं से मिल जाना ताकि अपना काम बन जाना,
क्यों? पहले बैंक नहीं थे कि वहां जाकर पैसा जमा कर दो। लोग क्या करते थे, वो मिट्टी का मटका, उसमें रखे अपने जेवरात, पैसे, सोना चांदी, और उसको कहां रखा, बतौर अमानत के आग जमीन में रख दिया। ये जमीन महफूज करके रखी, ना खाती है उसको, ना खराब करती है, ना सड़ाती है। ये सिफत अमानत। और आग का मसला ऐसा है कि उसको अगर तुमने दूर से भी दिखाया ना 10 की नोट तो जला देती हो। तो आग में सिफत खयानत है, वो कोई चीज रखती नहीं पास में, उसको जलाकर खाक बना देती। ऐसे ही मिट्टी में अल्लाह ने जो सिफत रखी बरकत की, मंबा बरकत है मिट्टी, जितना मिट्टी के पास दोगे ना वो उससे ज्यादा लौटा कर देगी तुमको, जितना दोगे। अरे एक दाना डालते अपन, ऐसा एक दाना काय का, एक गुटली आम की, एक दाना गेहूं का, चावल का, जब वो निकलता तो अकेला नहीं निकलता, हो सैकड़ों दाने लेकर निकलता। ये मिट्टी की खासियत। और आग का मसला क्या है, जो कुछ है ना उसको भी जला देती आग। तो जिस एतबार से भी तुम देखोगे मिट्टी ही अफजल है। वो जो शैतान कमबख्त बोल रहा था कि आप अफजल है, वो उसकी सिर्फ मनगढ़ंत, उसकी अकली चीज थी जो उसने अपने अकल से तराश लिया था। ऐसे कुरान क्या कहता है जो आज पारे में पढ़ा गया, मिन्हा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। 3-3 मरतबा अल्लाह मिन्हा जमीर के जरिए बोल रहे हैं, क्या मिन्हा आग मिट्टी से तुमको पैदा किया, मिट्टी में ही तुमको डालेंगे, मिट्टी से ही तुमको निकालेंगे। और अल्लाह ने दुनिया, आप कुरान पढ़ते जाएंगे, अर्ज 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 जहां भी मनफात की चीजें अल्लाह ने बयान फरमाई, हमने जमीन से चीजें उगाई तुम्हारे फायदे के लिए। और आग का अल्लाह ने अमूमन जो तस्करा किया वो सजा के तौर पर, अगर तुम हमारी नाफरमानी करोगे तो आग है, अगर तुम हमारे रास्ते पर नहीं चलोगे तो आग है। तो जिस लिहाज से भी आप देखोगे मिट्टी अफजल नजर आएगी बनिस्बत आग के। तो शैतान का जो मन घड़त फर्जी चीज जो उसने अपने अकल से घड़ ली थी वो बिल्कुल बोधी है, उसकी कोई हकीकत नहीं। इसीलिए उलमा ने यहां पहुंचकर लिखा है मुफस्सिरीन ने कि जब अल्लाह का हुक्म आ जाए ना तो अकल के घोड़े मत दौड़ाओ, जो हमने कल भी अर्ज किया। जिसने शरीयत में अकल के घोड़े दौड़ाए, अपनी मर्जी चलाई, उसको ऐसे ही वसवसे आएंगे, कोई ना कोई चीज लाएगा वो, ऐसी मनगढ़ंत चीज लाएगा और इस्लाम पर अमल छोड़ देगा। चुनांचे शैतान ने ये लाया था कि मुझे आग से बनाया, इनको खाक से बनाया, मैं नहीं सजदा करता। तो महज सजदे से इनकार की वजह से नहीं, बल्कि वो इनकार की वजह से काफिर हो गया। अल्लाह के हुक्म का जो इनकार कर दे वो काफिर हो जाता। जैसे एक आदमी नमाज को आ रहा, दूसरे से कहा चलो नमाज पढ़ो, तो उसने कहा मैं नहीं पढ़ता। ये नहीं, अगर वो इसलिए बोल रहा कि नहीं यार मेरे को पढ़ना नहीं है अभी, मेरा दिल नहीं बोल रहा, काफिर नहीं होगा, फासिक होगा, गुनहगार होगा। शैतान ने ये वाला इनकार नहीं किया। एक ये बोल रहा है, एक आदमी आ रहा नमाज को और दूसरे से कह रहा चलो नमाज के, वो इनकार कर दे कि मैं नमाज मानता ही नहीं, नमाज है करके, नऊज बिल्ला इस्लाम में, अब ये आदमी काफिर हो गया। तो शैतान ने जो इनकार किया था सजदे से, वो इनकार कुफर वाला था। यहां पर पहुंच के एक बात और मालूम होना जरूरी है कि सजदा जो है वो 2 किस्म का होता है। कितने किस्म का? एक सजदे इबादत कहलाता है और एक सजदे ताजीम कहलाता है। सजदे इबादत अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह किसी के लिए भी करना, अगर इबादत की नीयत से कर रहा तो काफिर हो जाता। जो लोग कब्रों पर जाते हैं, औलिया के मज़ारों पर जाते हैं और वहां सजदा करते हैं, अगर इबादत की नीयत से किया तो काफिर हो गया, मुशरिक बन गया। और ताजीम की नीयत से सजदा, ये आला दर्जे का गुनाह है, गुनाह कबीरा है। उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आदम अलैहि सलातु वस्सलाम से लेकर हुजूर तक जितनी उम्मत शरीयतें गुजरी हैं उसमें सजदे ताजीमी जायज था, बतौर ताजीम के झुक जाना। गालिबन हमारे यहाँ की जो कौम है, गैर मुस्लिम कौम, एक रिवायत अगरचे मशहूर है कि ये लोग नूह अलैहि सलातु वस्सलाम को मानने थे, और अभी मौलाना अरशद मदनी साहब ने वाज़ह किया कि आदम अलैहि सलातु वस्सलाम ही को मानने वाले थे। कल या किसी वक्त अर्ज करेंगे हम कि आदम अलैहि सलाम जब आसमान से निकाले गए तो कहाँ आए, हिंदुस्तान में, तो अकेले तो आए नहीं थे, बीवी भी लाए थे, बच्चे भी लाए थे। तो वो जो ये लोग क्या करते हैं, अपने बड़े की ताजीम में झुकते ना,
हो सकता कि ये सिलसिला वहीं से चल रहा हो, झुकते भी हैं और बाज मरतबा प्लेटफार्म वगैरह पर देखो तो सजदे में भी गिर जाते, पाए लागू गिर जाते ना पैरों में। यह है सजदे ताजीम, ये सजदे ताजीम आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर हुजूर से पहले तक जायज था। हुजूर जब आ गए, जैसे आपने सुना होगा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाकया, पूरी फैमिली जब वापस आई वखर्रु लहु सुज्जदा, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मिस्र से बाहर जो स्टेज सजाया था और याकूब अलैहिस्सलाम को, वालिदा को, भाई को उस पर बैठाया, तो सब के सब ने जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा था, चांद, सूरज और उसके बाद 11 सितारे, उसकी ताबीर ये ली थी, वो सब के सब सजदे में गिर गए थे। इसको कहते हैं सजदे ताजीमी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि आखिरी नबी हैं और आपकी शरीयत भी आखिरी है, अब इसलिए कुरान में अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, दीन बिल्कुल मुकम्मल हो गया, अब रद्दो बदल नहीं होगा इसके उसूल में बिल्कुल। इसलिए जहां से शिर्क का कोई मामूली सा रास्ता खुला हुआ था उसको भी बंद कर दिया। यही चीज आगे चल के लोग क्या करते, पाए लागू बाद में जब वो मर जाते तो उसी की इबादत शुरू कर देते। दुनिया में ऐसे ही होता। चुनांचे सहाबा हुजूर के पास आए, या रसूल अल्लाह दूसरी कौमें हमारे जमाने की, मुल्क शाम हम जाते हैं, हम दूसरी जगह जाते हैं, वहां की कौमें अपने सरदारों को सजदा करती है, हम, हमारा दिल भी चाहता है, आपकी बड़ी अजमत है हमारे दिल में, ताकि हम आपकी जो है अजमत में, ताजीम में सजदा करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबरदार मना कर दिया और सख्ती से मना फरमाया, यूं फरमाया कि मैं तुम्हें सजदे की इजाजत नहीं देता, बिलफर्ज अगर सजदे की इजाजत देता तो औरत को इजाजत देता कि वो अपने आदमी को सजदा करे, हुकूक की वजह से फरमाया। तो हमारे यहाँ सजदा, जो अगर कोई दलील पूछे कि हमारे यहाँ ताजीम का सजदा, कब्रों पर सजदा क्यों नहीं जायज है, ये हदीस उसके लिए मौजूद है। और ये हदीस हदीस मुतवातिर कहलाती है, ऐसी हदीस जिसको 10 सहाबा रिवायत करें उसको हदीस मुतवातिर कहते हैं। इस हदीस को रिवायत करने वाले सहाबा की तादाद 20 है, यानी 20 अलग अलग सहाबा ने यह हदीस बयान की कि अल्लाह के अलावा ताजीमी और इबादत का सजदा भी किसी के लिए जायज नहीं है। इसलिए एहतियात बरतना चाहिए। औलिया से एतकाद अच्छी बात है, लेकिन मांगना अल्लाह से है, मांगना सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से, उनके सामने सजदा भी नहीं करना। हमारी शरीयत में तो झुकना भी मना है। बहुत से लोग यूं करते ना, और न्यू फैशन वाला सलाम आया, यूं ऐसा यूं और थोड़ी सी मुंडी नीचे, नहीं ये भी सलाम नहीं है। झुकना जो है, झुकना ये ताजीम के लिए रहता है, और हमारे इस्लाम में हमने अभी अर्ज किया ये ममनू करार दे दिया गया, इसलिए सीधा सा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु, इसमें सब आ गया, पूरी रिस्पेक्ट हो गई सामने वाले की, पूरी उसको अच्छी सी दुआ दे दी गई। अब उसको झुकने की, उसके सामने रुकू में जाने की, सजदे में जाने की जरूरत बाकी नहीं रही। बहरहाल शैतान ने क्या किया, तो ये शैतान का जो सजदा था, फरिश्तों का जो सजदा था आदम अलैहिस्सलाम को, ये सजदे ताजीमी था, सजदे ताजीमी, ताजीमी सजदा आदम अलैहिस्सलाम की अफजलियत, बुजुर्गियत बतलाने के लिए कि तुमसे बड़े हैं ये, इनके सामने झुको, इनका इकराम करो। बाद में ये ममनू हो गया, चुनांचे वो इबलीस ने जो इनका, यहाँ जो पढ़े लिखे वो सोचेंगे जब सजदे ताजीमी था तो सजदे ताजीमी से आदमी काफिर नहीं होता, फिर इबलीस क्यों काफिर हुआ, तो हमने उसका जवाब अभी दिया था। इबलीस इसलिए काफिर हुआ था इनकार की वजह से, उसने अल्लाह की बात का इनकार किया था, और अल्लाह की बात का इनकार करने वाला काफिर हो जाता। जैसे हमने मिसाल से वाजे किया, मस्जिद में आ रहा, नमाज बोल रहा, मैं नमाज को मानते ही नहीं, ये काफिर हो गया। बहरहाल अब क्या किया, इबलीस ने इनकार कर दिया, अल्लाह तबारक व तआला ने अगली आयतें कहती है वकाना मिनल काफिरीन, और वो काफिरों में से हो गया, या एक तर्जमा इसका ये भी कि काफिरों में से था पहले ही, इजहार अब हुआ उसका, अल्लाह को तो पहले से मालूम था कि ये काफिरों में से, ये नाटक कर रहा, इसका नाटक हम वाजे करेंगे, इसलिए फरमाया एक तर्जमा इसका ये भी काफिरों में से ही था, अब उसका इजहार हो गया लोगों को, यानी इंसानियत को मालूम हो गया। वकुलना या आदम उसकुन अंत वजौजुकल जन्ना,
इबलीस का यहाँ मसला रोक दिया अल्लाह ने। वकुलना या आदम उसकुन, फरमाया और हमने कहा ए आदम तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, सुकूनत इख्तियार करो। वकुला मिन्हा रगदन हैसु शितुमा, और इस जन्नत में से जहां से तुम्हारा मन कहे, जितना तुम्हारा मन कहे खाओ पियो। वला तकरबा हाजी शजरा, इस दरख्त के करीब मत जाना। फतकूना मिन अज़्ज़ालिमीन, वरना तुम अपना नुकसान कर बैठोगे। जन्नत के अंदर हजरत हव्वा और हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने रहने की इजाजत दे दी। यहां एक लफ्ज है उस्कुन, उस्कुन उस्कुन के माना आते हैं, जैसे मेरे यहां मेहमान आया, मैंने मेहमान से कहा मेरे घर पर, मेरा घर वो रूम खाली है वहां पर रह लो एक काम करो, तो मेहमान को भी मालूम रहता कि ये घर उन्हीं का है मेरा नहीं है। इसीलिए उसको लफ्ज ये बतला रहा है कि जन्नत तो बन गई थी और वही जन्नत है जिसका तस्करा बार बार आता, हम जन्नत में डालेंगे, जन्नत में दाखिल करेंगे, वही जन्नत थी। ऐसा नहीं है, बाज़ मुफस्सिरीन ने, बाज़ लोगों ने नकल कर दिया कि वो जन्नत नहीं थी जिसमें इंसानों को मरने के बाद दाखिल करेंगे, बल्कि ये कोई दूसरी जन्नत थी। नहीं, सही रिवायत यही है कि वही जन्नत है जिसमें मरने के बाद जजा और सजा आमाल का हिसाब किताब होने के बाद मोमिनीन को जन्नत में दाखिल किया जाएगा। वही जन्नत में आदम अलैहि सलाम थे, लेकिन उसकुन का लफ्ज है क्योंकि अल्लाह को निज़ाम कायनात चलाना था, इसलिए फरमाया कि यहां तुम्हारी सुकूनत मुख्तसर रहेगी, बतौर ट्रायल के तुमको रख रहे हम यहां पर। उसका मफहूम देखेंगे आप आयत में गौर करेंगे तो, चूंकि दुनिया में इंसान को मकान बनाना था, दुकान बनाना था, कारोबार करना था, दरख्त उगाना था, फल खाना था, लगाना था, बीवी बच्चे मसाइल, तो सारी चीजें अल्लाह ने जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा को देख छोड़ दिया कि जाओ रहो, महल्ला देख रहे, दिमाग कॉपी कर रहा है ऐसा महल। इंसान तो कॉपी, अपन भी कहीं जाओ तो कॉपी करते ना, पीओपी कॉपी कर लेते, कॉलम कॉपी कर लेते, पंखे तक कॉपी करके लाते दूसरों के घरों की। तो आदम और हव्वा कॉपी कर रहे सारी चीजें, दिमाग में बैठते जा रही, दरख्त लगे हुए हैं, फल फूल लगे हुए हैं। अल्लाह फरमा रहे तुम और तुम्हारी बीवी इसमें रहो, तो पता चला कि यहाँ जो अल्लाह ने रखा था आदम अलैहिस्सलाम को और हजरत हव्वा को बतौर सुकूनत के रखा था, दायमी नहीं रखा था, इसलिए वह एतराज ही ख़त्म हो जाता जो जाहिलों ने कहा और उसके लिए शेर बना दिया, ना खाते आदम नाउज़ बिल्ला, ये कुछ मसले ही नहीं है, ऐसा कोई मसला। अल्लाह को तो निज़ाम चलाना था, वह आदम अलैहिस्सलाम की वजह से नहीं दुनिया वजूद में आई, अल्लाह को वजूद में लाना ही था, वो तो एक असबाब और सबब बनाना था अल्लाह को, इसलिए ये मसला पेश आया। तो इसलिए लफ्ज उस्कुन बतला रहा है कि आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में मुख्तसर मुद्दत के लिए ही रखा गया था, जिसको अपन कह लो ट्रायल के तौर पर, वो देख रहे सब रह रहे। फिर फरमाया वकुला मिन्हा, इसमें से खाओ, मजे उड़ाओ दुनिया के अंदर, ताकि तुम्हारे समझ में आएगा कभी बिरयानी खाने का दिल बोलेगा तो यहां देख लो लजीज खाने भी है, कभी कुछ और खाने का, तो जन्नत में सारी नियामतें थी अलग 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 किस्म की, सब चखो ताकि उसका मिजाज उसके मुताबिक बने। वकुला मिन्हा रगदन, रगद कहते हैं ऐसे रिज्क को जो बगैर मेहनत और मशक्कत के मिल जाए और इतना मिले कि खत्म होने का खौफ ना हो, ये दुनिया में नहीं हो सकता इल्ला माशाल्लाह, एक पारे के अंदर है उसका तस्करा, आखिरत में बिल्कुल ऐसे ही रहेगा, रगद वाली नियामत मिलेगी। रगद कैसी, बगैर मेहनत के, बगैर मशक्कत के बैठा हुआ अपनी जगह, सारी नियामतें मिलेगी, और इतनी नहीं मिलेगी जैसे हमारे दिल में हवस रहती कि एक ही प्लेट आई मैं खाऊं कि ये खाए, उसमें भी दो ही बोटी आई नहीं, ऐसा नहीं रहेगा, ख़त्म होने का ख़तरा ही नहीं रहेगा। जो नियामत बगैर मेहनत मशक्क़त के मिले, ख़त्म होने का ख़तरा ना, उससे कहते हैं रगत। जन्नत की सारी नियामतें ऐसी, फरमाया डरना नहीं खाने से कि खाएंगे तो ख़त्म हो जाएंगी, देंगे तो ख़त्म हो जाएंगी, खूब खाओ इसमें। हैसु शीतुमा, फरमाया ऐसा नहीं कि सिर्फ एक मखसूस जगह से खाना, जहां पूरी जन्नत में घूमो सैर करो, जहां जहां से तुम्हारा दिल बोलेगा, आज़ाद है तुम, कैद नहीं है, जहां तुम्हारा दिल बोले वहां खाओ। हाँ, बतौर इम्तिहान के फरमाया वला तकरबा हादी शजरा, इस दरख्त के करीब मत जाना। अंदाज अल्लाह ने बड़ा अजीब अपनाया, दरख्त कौन था,
दरख्त क्या था इसके बारे में कुरान और हदीस में सही रिवायत मौजूद नहीं है, कोई भी सही रिवायत मौजूद नहीं है। बाद मुफस्सिरीन ने अंदाज़ा लगाया, कोई कहता है गेहूं का जो ज़्यादा मशहूर है, कोई कहता है अंगूर का दरख्त था, कोई कहता है अंजीर का दरख्त था, मशहूर ज़्यादा गेहूं का है, लेकिन सही रिवायत से साबित नहीं है था गेहूं ही था करके, सही रिवायत से साबित नहीं है कि वो जो दरख्त था गेहूं का। अल्लाह क्या फरमाए, यूं नहीं फरमा रहे कि दरख्त का फल नहीं खाना। आप कुरान के अंदर देखेंगे अल्लाह को जब गुनाह से रोकना रहता ना तो उसके करीब जाने से भी रोक देते, सद्दे जराए कहते हैं, जरिए से भी रोक देते। जैसे जिना से रोकना है तो अल्लाह ने यूं नहीं कहा जिना नहीं करना, यूं कहा वला तकरबु जिना, जिना के करीब भी नहीं जाना। जिना के करीब क्या है, अरे आंखों से आंखें नहीं मिलाना, ये जिना के करीब है। ताल्लुकात नाजायज कायम नहीं करना, ये जिना के करीब है। तो अल्लाह ने करीब जाने से भी मना कर दिया। यहां पर भी आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि आदम इस दरख्त के करीब भी नहीं जाना, हालांकि मकसूद क्या था, फल नहीं खाना। करीब जाएंगे हो सकता कुछ गड़बड़ हो जाए। फतकूना मिन ज़ालिमीन, फरमाया अगर करीब जाओगे तो अपना नुकसान कर बैठोगे। जालिम का लफ्ज है यहां, बात वही आ जाती। अब वो लोग जो उलमा की रहनुमाई में तफसीर तर्जमा नहीं पढ़ते हैं वो इसका तर्जमा जालिम से ही कर देते, और नऊज बिल्ला नबी जालिम नहीं हो सकता। दरख्त का फल तो खाया ना आदम ने, आज का पारा भी जो पढ़ा गया है 16वां, उसके एक रुकू के अंदर भी है कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने एक हुक्म दिया, वह आसा आदम रब्बहू फगवा, आदम अलैहिस्सलाम से चूक हो गई। तो जब नबी का एक मसला है इस्मत अम्बिया, जिसका मतलब यह है कि तमाम अम्बिया मासूम होते हैं, अगर नबी से गुनाह होने लगेगा तो पूरी शरीयत डगमगा जाएगी। कोई भी नबी आदम से लेकर मोहम्मद तक, यह अकीदा रखना फर्ज है, जरूरी है कि हर नबी मासूम है, मासूम, गुनाह उनसे हुआ ही नहीं। फिर इश्काल ये होगा कि कुरान में तो अल्लाह जगह जगह बाज़ नबियों के बारे में कहते हैं कि फुलां से गुनाह हो गया, हुजूर के बारे में कह दिया अल्लाह ने कि हमने उनके अगले पिछले सारे गुनाह माफ़ फरमा दिए, और एक तरफ अकीदा है कि गुनाह नहीं हो सकता। उसका उलमा ने जवाब ये दिया है कि जो आदमी जितना ज़्यादा करीब होता है उसकी छोटी सी गलती भी बड़ी मानी जाती। इसको अगर आपको समझना है तो मोहब्बत करके देखो, बीवी से, दोस्त से। तो एक आदमी को तुमने बाप बेटे से मोहब्बत करके देखो, एक आदमी को कहा कि पानी ला, उसने नहीं लाया तो कुछ भी टेंशन नहीं आएगा, और बेटे से कहा कि पानी ला और उसने कह दिया नहीं लाता तो अब टेंशन आ जाएगा। क्यों, अरे बेटे से मोहब्बत थी ना, ये करीब था उससे। तो ऐसी तमाम अंबिया आम इंसानों के मुकाबले में अल्लाह से ज़्यादा करीब है। कुछ चीज़ें इज्तिहादी गलतियां अंबिया से हो सकती, गुनाह नहीं हो सकता, जिसको यूं भी कह सकते गैर औला काम, गैर औला काम। यहाँ पर भी आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मना किया था, आदम अलैहिस्सलाम अगली आयतों में है शैतान के बहकावे में आकर वो गैर औला काम कर बैठे। तो इसलिए यहां तर्जमा यूं नहीं कर देंगे जालिमों में से हो गए नाउज बिल्ला, तर्जमा तो यही लग रहा फतकूना मिन जालिमीन, दोनों जालिमों में से हो गए। इसलिए जो तकवे वाले लोग हैं, तहारत वाले लोग हैं, उन्होंने तर्जमा किया फतकूना मिन जालिमीन, वरना तुम अपना नुकसान कर बैठोगे, अल्लाह की बात ना मानकर अपना नुकसान कर। अब इसमें अम्बिया अलैहिस्सलाम की जात मुकम्मल महफूज हो गई। बहरहाल ये मुख्तसर सी बातें जो हमारे सामने अर्ज की गई। इसके बाद शैतान ने किस तरीके से आदम अलैहिस्सलाम, हव्वा अलैहिस्सलाम को अपने वसवसों के ज़रिए किस तरीके से बहकाया अगली आयतों में वो है, इंशाअल्लाह कल उसका खुलासा पेश किया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानअल्लाहि बिहम्दिही, सुभानकअल्लाहुम्मा बिहम्दिका, व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अन्त नस्तग़फिरुक, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून।